सबका वक्त आता है, मेरा भी आएगा। पर मुझे वो वक्त आने पर किसी को कुछ बताना नहीं है। लोगों को बताने में वो वक्त मुझे गंवाना नहीं है। लोग कहते हैं मैं उसे वक्त आने पे बताऊंगा, पर उनके लिए वो वक्त भी क्या जिन्हें सुनना ही नहीं है। जिन्हें सुनना होता है ना, वो तुम्हारे हर वक्त में तुम्हें सुनेगा।